जी ये है नोकिया का मॉडल 105 और इसकी 3 की काम नहीं कर रही, *0#, बाकी सारी की काम करती हैं। देखें, ओके, अब इसको हम ओपन करते हैं, फिर देखते हैं। TA1010, ये देखें हम इसको ओपन कर चुके हैं। ये साइड है, ये साइड है, ये देखें। एक ये पार्ट हमने यहाँ से स्क्रैच किया है थोड़ा सा इधर से, और दूसरा है ये वाला, ये पॉइंट हम यहाँ पे अब जंपर करेंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं। चलें जी, ये देखें, इधर से जंपर लेके इधर तक हमने जंपर लगा दिया है इसको। अब हम इसको ऑन करते हैं सेट को। सेट में बैटरी डाल दी है हमने, अब हम इसको ऑन करते हैं। यस, अब ये वर्क कर रहे हैं। ओके, ठीक हो गया जी। दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।